लड़की जैसे ही खाना खाती है इसे अजीब लगता है। इसके बाद ये बोलती कि माँ तुमने इतना गंदा खाना क्यों बनाया। इसके बाद इसकी नानी इसे डांटने लग जाती है और बोलती है कि तुम्हें खाना खाना है तो खाओ, नहीं तो चले जाओ। तो लड़की गुस्से में चली जाती है। फिर औरत कहती है कि माँ तुम्हें ऐसा नहीं बोलना चाहिए था। तो नानी बोलती है कि तुमने इतनी मेहनत से खाना बनाया है और उसे खाने की कदर ही नहीं है। इसके बाद इसका बाप जाकर बोलता है कि तुम्हें वहाँ से ऐसे गुस्से में नहीं आना चाहिए। तो लड़की बोलती है कि मम्मी को खाना बनाना नहीं आता और दादी माँ मुझे सिर्फ डांटती रहती है। तो यह कहता है ऐसी बात नहीं है, तुम मेरे साथ चलो। फिर ये लोग देखते हैं कि औरत अपनी माँ के बने हुए खाने को खाकर कहती है कि यह बहुत स्वादिष्ट है और फिर नानी भी अपनी बेटी को खिलाने लगती है और कहती है कि तुमने भी बहुत अच्छा खाना बनाया है। कि इतने में ये लड़की यहाँ पर आ जाती है और इन दोनों से माफी मांगते हुए बोलती है कि अब मैं कभी भी खाने का अपमान नहीं करूंगी। इसके बाद यह लोग मिलकर मजे से खाना खाने